हमारे पास आज एक गाड़ी है, ये ग्लैमर BS6 मॉडल, जो कि 4782 किलोमीटर चली हुई है। और इसमें एक छोटी सी प्रॉब्लम आ गई है सेल्फ को लेकर के। के बाद में ये गाड़ी कट साउंड करती है। चलिए मैं आपको सेल्फ की आवाज़ सुनाता हूँ। चलिए इसको खोलते हैं और बनाते हैं। तो आप देख सकते हैं हम लोगों ने इस सेल को खोला है और कार्बन की हालत देखें आप, पूरी तरीके से ये सीज हो चुकी है। और ये सेकेंड वाला कार्बन है। अब मैग्नेट की हालत भी देख सकते हैं, मैं दिखाना चाहूँगा। तो चलिए इस सबको क्लीन करते हैं। और ये भी थोड़ी सी कटी हुई है, इसको हम लोग फिनिश कर देंगे। चलिए पहले क्लीन करते हैं। तो आप देख सकते हैं इसकी अच्छे से सफाई हो गई है और हमने कार्बन को इसमें डाल रखा है। और ये मैग्नेट की भी अंदर से सफाई हो चुकी है। और आर्मेचर की तरह इसका ये देख सकते हैं इसे साफ कर लिया गया है। चलिए इसको इसमें बिठाते हैं। हमने अच्छे से इसको बिठा लिया है। देखिए वर्क भी कर रहा है। मैं दिखाना चाहूँगा आपको कार्बन को। ये देखिए कि ये हो गई कार्बन और एक ये हो गई कार्बन, दोनों बहुत ही पास में रहते हैं। चलिए अब इसकी मैग्नेट को लगाते हैं फिट करके और स्टार्ट करते हैं। तो ये ग्लैमर BS6 है और इसकी सेल्फ से कट की आवाज़ आ रही थी। चलिए इसको अब स्टार्ट करके देखते हैं। हमने इसको अच्छे से फिट भी कर लिया है, आप देख सकते हैं अच्छे से बिठा लिया है। चलो सेल्फ मारना दो। देखिए अब कोई कट की आवाज़ नहीं है। फिर से बंद करके मारना तो एक बार। एकदम प्रॉपर काम कर रहा है i3s ग्लैमर। अगर हमारा काम पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।